अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये आप देख रहे हैं जो हमारा डाटा सेंटर का टेम्परेचर वो मुसलसल हाई जा रहा है। उसकी वजह है कि जो हमारी फ्लोर स्टैंडिंग यूनिट 4 टन उसकी कैपेसिटी है, वो उसमें से एक एक्शन की E2 का एरर दे रही है। E2 का एरर का मतलब है कि इसमें जो हमारे इनडोर है इट्स मीन वेपोरेटर आइसिंग आ चुकी है। आइसिंग आने की क्या वजह है? जो इसका कंप्रेसर का जो सेंसर है, जो इसको कंप्रेसर को ट्रिप करवाएगा, उसकी सेंसर की जो वायर है वो ब्रेक हो चुकी है और इसको वो सेंस नहीं ऑपरेट नहीं करवा रहा और हमारा कंप्रेसर मुसलसल चलता रहा है, जिसकी वजह से हमारा जो इंडोर है और इसके जो इसके ऊपर सारी आइसिंग, ये हमारा वो सेंसर है जो इसको ऑपरेट नहीं करवा रहा, कंप्रेसर को ट्रिप नहीं करवा रहा। तो अभी हम इसकी वायर को चेंज करेंगे और उसके अगर जैक चेंज वगैरह करके इसको दोबारा कंट्रोल किट में लगा के देखेंगे, क्योंकि वो E2 का एरर है जो 4 टन जो है इसकी कैपेसिटी फ्लोर स्टैंडिंग यूनिट की, क्या उसमें जो E2 का एरर वो ख़त्म होता है कि नहीं। तो जैसे ही हम इसकी वायर वगैरह को बड़ी अच्छी तरीके से इंसुलेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो मॉइस्चर होता है वो इस जगह पे ज़्यादा होता है। ड्रेन है यहाँ पे, इसकी वेपोरेटर की ड्रेन है। तो हम इसकी वायर को अच्छी तरीके से इंसुलेट करेंगे। पहले हम इसको जो इसकी टेप है इंसुलेशन टेप से इसको अच्छी तरीके से इंसुलेट करके, उसके बाद हम इसको पैकिंग टेप ब्राउन टेप से इसको हम इंसुलेट करेंगे। उसके बाद फिर दोबारा हम इसको इंसुलेशन टेप से इंसुलेट करके, ताकि ये इस जोड़ में जो हम इसके वायर लगा रहे हैं जैक वगैरह में, इसमें पानी की चांस बहुत कम हो जाए इस तक पहुंचने में। तो उसके बाद हम इसका जो जैक है उसको क्या हम इसकी जो ब्राउन टेप है इससे इसको इंसुलेट करेंगे बड़े अच्छे तरीके से। उसके बाद हम इसमें इसको बड़े अच्छे तरीके से दोबारा फिर नीटो टेप से इंसुलेट कर देंगे। जो भी टेप है इंसुलेशन टेप इसको कहते हैं, इसको अच्छे तरीके से इंसुलेट करके इसको अब हम जैक को जो इसकी कंट्रोल किट है इसमें लगाएंगे। इस कंट्रोल किट में 2 सेंसर होते हैं, एक जो आउटडोर टेम्परेचर सेंसर शो करता है रूम टेम्परेचर, और दूसरा है जो वो इसके टेम्परेचर सेंसर है जो इसके कंप्रेसर को ट्रिप कराता है। ये आप देखिए, ये जो जैक है इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है इसको लगाने से पहले। तो जैसे ही हम इस जैक को लगाएंगे, हमारा जो वो E2 का अगर एरर ख़त्म हो गया तो ये फॉल्ट इसी तार में होगा। तो जैसे ही हम इसको लगाएंगे अगर हमारा, तो दोस्तों मैंने इसको कंट्रोल किट में लगा दिया, तो ये देख रहे हैं आप हमारा E2 का एरर है वो ख़त्म हो गया। तो अब हम इसको कवर कर देंगे बैक से, इसको दोबारा फिटिंग के लिए हम तैयार करेंगे, क्योंकि जो हमारा प्रॉब्लम था वो रिजॉल्व हो चुका है। इसमें एक्शन 4 टन कैबिनेट में E2 का अगर एरर होगा तो इसमें टेम्परेचर सेंसर का एरर होगा, चाहे वो आउटडोर रूम टेम्परेचर का है या फिर उसमें जो कंप्रेसर को ट्रिप करवा रहा है, दोनों का E2 का एरर होगा। तो अब हम इसको दोबारा बंद करके, तो जैसे इसकी आइसिंग वगैरह मेल्ट हो जाएगी हम इसको दोबारा फिटें। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए।